बस ये ईमेल भेज दूं, फिर पैसे भी ट्रांसफर करने हैं, टिकट भी बुक करने हैं और खाना भी ऑर्डर करना है, तो आप डिनर भी अच्छे होंगे क्या? ज्यादातर काम असली ऑनलाइन ही करते हैं, आसान हो गया ना, है ना? पर इसके साथ चैलेंज भी बढ़ गया है, अपने आप को सेफ रखने का चैलेंज, अपने डेटा को सेव रखने का चैलेंज, इस लिए असली ले आए हैं साइबर अपराध के खिलाफ डीडी न्यूज़ का हल्ला बोल। रहना चाहते हो सेफ, तो रहना होगा साइबर अलर्ट। पहला दौर से जो चोरी की होंगी सी पॉकेट मार के या बैग खो के या फिर कर्ज वड़ के, यानी हाथ तो खो के लुटिया जाता सी, पर हुन चोरी दूर तो की जा रही है, धोखे ऑनलाइन हो रहे ने। घर नूं तां असीं किसे तरह बंद तालियां नाल सुरक्षित रखने का यतन करते हैं, परंतु अज एक वड्डा सवाल साडे सामने है कि ऑनलाइन अपने आप नूं कीवें रखिए सेफ, ऑनलाइन कीवें रखिए सुरक्षित। ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਦੇ ਲਈ ਮਜ਼ਬੂਤ ਤਾਲਾ ਖਰੀਦਿਆ, ਉਂਝ ਹੀ ਘਰ ਲਈ ਵੀ ਦਿਮਾਗ ਦਾ ਤਾਲਾ ਖੋਲਣਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਰਹਿਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਾਗਰੂਕ, ਰਹਿਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਸਾਈਬਰ ਅਲਰਟ। ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਸ਼ੋ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਮਮਤਾ ਚੋਪੜਾ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਚੋਂ ਜੋ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਸਾਈਬਰ ਧੋਖਾਧੜੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀ, ਤਾਂ ਸਮਝ ਲਓ ਸਾਵਧਾਨੀ ਹਟੀ ਦੁਰਘਟਨਾ ਘਟੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਇਹਨਾਂ ਅੰਕੜਿਆਂ ਤੇ ਧਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਅੰਕੜੇ ਨੈਸ਼ਨਲ ਰਿਕਾਰਡ ਕ੍ਰਾਈਮ ਬਿਊਰੋ ਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਹ ਅੰਕੜੇ ਸਾਲ ਦਰ ਸਾਲ ਵੱਧਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਵੈਸੇ ਇਹ ਉਹ ਮਾਮਲੇ ਨੇ ਜੋ ਦਰਜ ਕਰਾਏ ਗਏ ਨੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮਾਮਲੇ ਨੇ ਜੋ ਦਰਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾਏ ਜਾਂਦੇ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਖਤਰੇ ਨੂੰ ਦੇਖਦਿਆਂ 2018 ਚ ਇੰਡੀਅਨ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਸੈਂਟਰ ਯਾਨੀ I4C ਦੇ ਲਾਂਚ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਮਿਲੀ ਅਤੇ 2019 ਚ ਇਸ ਦੇ ਅਧੀਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਪੋਰਟਲ ਯਾਨੀ cybercrime.gov.in ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਇਸ ਪੋਰਟਲ ਜ਼ਰੀਏ ਅਪ੍ਰੈਲ 2021 ਤੋਂ ਸਿਟੀਜ਼ਨ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਸਾਈਬਰ ਫਰੋਡਸ ਰਿਪੋਰਟਿੰਗ ਐਂਡ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਸਿਸਟਮ ਯਾਨੀ CFCFRMS ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਅਨੁਸਾਰ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ 2023 ਦੇ ਸਾਲ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁੱਲ ਸਾਈਬਰ ਅਪਰਾਧ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ 11 ਲੱਖ ਤੋਂ ਪਾਰ ਦਰਜ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਇੰਨੇ ਹੀ ਪੀੜਤਾਂ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਵਾਪਸ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਅਤੇ ਪੋਰਟਲ ਤੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਅਨੁਸਾਰ 2021 ਤੋਂ ਤਈ ਤੱਕ 4,70,000 ਧੋਖਾਧੜੀ ਦੀਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤਾਂ ਚ ਪੀੜਤਾਂ ਦੇ 1,200 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਵੀ ਵਾਪਸ ਲਿਆਂਦੇ ਗਏ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਯਾਦ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਮੇਲਸ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਈਬਰ ਧੋਖਾਧੜੀ ਦੀ ਵੀ ਮੇਲ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਇਹੀ ਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਦੀ ਭਾਸ਼ਾ ਚ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫਿਸ਼ਿੰਗ। ਤੁਸੀਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮੱਛੀ ਫੜਦੇ ਦੇਖਿਆ ਹੈ? ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਪਾਣੀ ਚ ਕੰਡਾ ਸੁੱਟੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਾਲ ਸੁੱਟੋ ਤੇ ਮੱਛੀ ਫਸਣ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੋ। ਵੈਸੇ ਹੀ ਸਾਈਬਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆ ਚ ਇੰਝ ਹੀ ਫਿਸ਼ਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਵੇਂ? ਚਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਝ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ। ਕੀ ਕਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਚ ਮੈਸੇਜ ਬਾਕਸ ਅਜਿਹਾ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਤੇ ਚ ਪੈਸੇ ਆਏ ਨੇ, ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰਨ ਲਈ ਇਸ ਲਿੰਕ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਮੇਲ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ 50,000 ਦੀ ਲੋਟਰੀ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਤੁਰੰਤ ਇਸ ਲਿੰਕ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰੋ। ਕਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਅਜਿਹੇ ਮੈਸੇਜ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿੰਕ ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਬਰ ਚੋਰਾਂ ਦੇ ਜਾਲ 'ਚ ਫਸਣ ਲਈ ਕਦਮ ਵਧਾ ਦਿੰਦੇ ਹੋ, ਯਾਨੀ ਕੰਡੇ 'ਚ ਮੱਛਲੀ ਫਸੀ। ਚਲੋ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਾ ਜਵਾਬ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ 'ਚ ਦਿਓ। ਇੱਕ ਸਵਾਲ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਵੀਂ ਵੈਬਸਾਈਟ 'ਤੇ ਪੇਮੈਂਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਜਾਂਚ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੈਬਸਾਈਟ ਫੇਕ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਨੈੱਟ 'ਤੇ ਵਿੱਤੀ ਲੈਣ ਦੇਣ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਚ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪਾਸਵਰਡ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤੇ ਬਦਲਦੇ ਹੋ, ਕੀ ਮੋਬਾਈਲ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਐਂਟੀਵਾਇਰਸ ਪਾਇਆ ਹੈ? ਜੇਕਰ ਇਹਨਾਂ ਸਵਾਲਾਂ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਜਵਾਬ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ, ਤਾਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਰਹੋ ਸਾਈਬਰ ਅਲਰਟ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਉਸ ਸਾਈਬਰ ਧੋਖਾਧੜੀ ਦੀ ਜਿਸ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮਾਮਲੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਡਿਜੀਟਲ ਅਰੈਸਟ। ਨਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਯੋਗ ਲੱਗਦਾ, ਪਰੰਤੂ ਇਹ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੀ ਇਹ ਡਿਜੀਟਲ ਅਰੈਸਟ? ਦਰਅਸਲ ਇਹ 'ਚ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਕਾਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਤੇ ਨੰਬਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਪਾਰਸਲ ਵਿਦੇਸ਼ ਭੇਜਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿਸ 'ਚ ਡਰੱਗਸ ਜਾਂ ਗੈਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਸਮਾਨ ਹੈ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰਾ ਕੇ ਫਸਾ ਲਿਆ ਜਾਵੇ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਿਸ 'ਚ ਸਾਈਬਰ ਅਪਰਾਧੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਭੇਖ 'ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ FIR ਤੇ ਕਈ ਝੂਠੇ ਕਾਗਜ਼ ਦਿਖਾ ਕੇ ਡਰਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਲ ਕੱਟਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਨ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਪੀੜਤ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਕਿ ਸੌਂਦੇ ਹੋਏ ਵੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਚੱਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਕੁਝ ਘੰਟੇ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਮਹਿਲਾ ਨੂੰ 17 ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਤੇ ਅਗਵਾ ਕੀਤੇ ਰੱਖਿਆ। ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਡਿਜੀਟਲ ਅਰੈਸਟ।
ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਪੀੜਤ ਡਰ ਕੇ ਸਾਈਬਰ ਅਪਰਾਧੀਆਂ ਨੂੰ ਰੁਪਏ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਦਰਅਸਲ ਚ ਇੱਕ ਮਨ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ, ਯਾਨੀ ਜੋ ਡਰਿਆ ਉਹ ਫਸ ਗਿਆ। ਹੈਲੋ, हाँ जी मैडम, किरण जी बात कर रही हैं आप? जी हाँ जी, मैं बंटू सिंह बात कर रहा हूँ मुंबई क्राइम ब्रांच से। जी बोलिए। मैडम ये आपके नाम पे मुंबई एयरपोर्ट पे कंसाइनमेंट होल्ड पर है। पर मैंने तो कोई कंसाइनमेंट नहीं भेजा। नहीं नहीं मैडम, आप ही के नाम पे कंसाइनमेंट है, आप ही का नंबर उसके अंदर मेंशन है, आप ही का आधार नंबर पे लिंक है वो कंसाइनमेंट। आप बोल कौन रहे हैं पहले ये बताइए। मैडम मैं इंस्पेक्टर बंटू सिंह बात कर रहा हूँ मुंबई क्राइम ब्रांच से। शॉर्टकट है क्या? मैंने कुछ कंसाइनमेंट नहीं भेजा। मैडम अभी आप बहुत दिक्कत में आ जाओगे। अभी आप अपना आधार कार्ड का नंबर क्रॉस चेक करिए, मैं आपको नंबर बता रहा हूँ। जी बताइए। 1212 1313 0000। अभी आप ही का नंबर है ना ये आधार कार्ड का? जी है तो मेरा ही, पर ये आपको कहाँ से मिला? मेरे पास अथॉरिटी से कॉल आया है, इस कंसाइनमेंट के अंदर इलीगल प्रोडक्ट्स हैं। बताइए क्या है उसके अंदर? उसके अंदर 5 लैपटॉप हैं, 6 मोबाइल है, 2 किलो उसके अंदर कोकीन है। कोकीन? हाँ कोकीन ड्रग्स है। पर मैंने कोई कंसाइनमेंट नहीं भेजा। देखिए अभी मैंने आपको एक बात बताया, अभी दूसरा बात सुनिए। आपके नंबर पर एक इंटरनेशनल लेवल का चैट भी है जिसके अंदर ये ड्रग्स का कंसाइनमेंट का ट्रैवलिंग का पूरा इंफॉर्मेशन मेंशन है। चैट? चैट के अंदर ये है कि आप इलीगल तरीके से हमारे देश से बाहर ड्रग सप्लाई कर रहे हो। पर सर सच में मुझे कुछ नहीं पता। आप ही घूम फिर के आ गए। अगर आपका नहीं है तो अभी आपका आधार नंबर और आपका फोन नंबर कैसे लिंक्ड है? अभी आप मेरी बात ध्यान से सुनिए, आप कहाँ पर हैं? जी मैं अपने घर पर। कितने लोग हैं घर में? जी मेरी मम्मा हैं। अभी आप एक कमरे में जाने का, आप उधर बैठेंगे। जी अभी मैं आपको एक लिंक शेयर करूंगा, आप उस लिंक से वीडियो कॉल पर आएंगे। जी मेरे सीनियर आपसे बात करेंगे और आप स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराएंगे। जी जी सर। अभी फोन डिस्कनेक्ट नहीं करने का है, आप अपने बेडरूम में जाइए, आप दरवाजा बंद करिए और आपको बैठने का है उधर। अगर कोई भी होशियारी कराना आपने तो 5 मिनट में आपके पास नीचे पुलिस मिलेगी। समझ रहे हैं मेरी बात? जी जी सर। हाँ तो कोऑपरेट करिए, आपके पास चेक आ गया होगा, आप चेक करिए जरा। जी आ गया मैं। हाँ लाइन होल्ड पे डाल रहा हूँ, आप इस पे वीडियो कॉल पे आइए। किरण जी बोल रहे हैं? जी सर। मैं इंस्पेक्टर राकेश बोल रहा हूँ क्राइम ब्रांच। जी सर। ठीक है मैं एक आपको टेक्स्ट कर रहा हूँ, उसमें अपनी स्टेटमेंट रिकॉर्ड करके भेजो मुझे, ठीक है? जी जी। और ज़्यादा घबराओ मत, परेशान मत हो, और ज़रा देखना यार कितने केस इनके ऊपर। हाँ जी सर, 4 केस और इनके नाम पे चल रहे हैं और दिल्ली क्राइम ब्रांच ने इनका वारंट भी इशू कर रखा है। किरण जी ये तो लंबा मामला है, लंबा फंसोगे आप तो। मैडम देखिए हो सकता है आपके साथ फ्रॉड हो रहा हो या कुछ गड़बड़ हो, आप मुझे ये बताइए कि आपके पास कितने अकाउंट हैं? जी जी सर मेरे पास 2 अकाउंट हैं। 2 कौन से बैंक के अकाउंट है आपके पास? PBC SBC। PBC वाले के अंदर कितना अमाउंट है? जी सर उसमें 20 लाख है। ठीक है तो अभी मैं आपको एक लिंक शेयर कर रहा हूँ, ठीक है? आप उस लिंक पे जाइए और आप अपने इस अकाउंट से 20 लाख रुपए आप अपने दूसरे वाले अकाउंट में शेयर करेंगे। जी सर। एक्चुअली क्या है, आप ही का पैसा आपके अकाउंट में ही जा रहा है, हमें बस ये चेक करना है कि कहीं आपके साथ कुछ और गड़बड़ ना हुई हो, तो आप ये अमाउंट ट्रांसफ़र करिए। देखिए आपके पास एक लिंक आया होगा। जी सर आ गया है आपका लिंक। अभी आप ट्रांजेक्शन करिए और फ़ोन डिस्कनेक्ट नहीं करना है, वीडियो कॉल काटिएगा नहीं, आप बने रहिए और पहले ट्रांजेक्शन करिए। जी सर कर दिया। ठीक है अभी मैं साहब से बात कराता हूँ आपकी। ठीक है किरण जी आपकी स्टेटमेंट नोट हो चुकी है, अब देखते हैं हम क्या कर सकते हैं, ठीक है? लेकिन आप परेशान मत हो, और ये जो कॉल आई है आपके पास ये आपको किसी को नहीं बतानी है, बाकी हमारी कॉल का वेट करो। ता देखिया तुसी ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਸ਼ਾਤਰ ਜਾਲਸਾਜ਼ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੈਂਤੜੇ ਬਣਾ ਕੇ ਤਰੀਕਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰੰਤੂ ਇਹ ਖਤਰਾ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਕੋਲ ਹੈ ਇਹ ਜਾਣਨ ਲਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਰੀਅਲ ਕੇਸ ਸਟੱਡੀ। Rajkumar ji, he is a 72-year-old person. He is retired. और basically हमारे पास 20 जनवरी को ही आए
वाकिया ये 18 जनवरी 2024 का है। जनवरी 18 को इस साल में करीब 3 बजे एक फ़ोन आई थी, उन्होंने किसी ने बताया, मैं TRA से बोल रहा हूँ, टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया, आपका नंबर से मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है। कौन सा नंबर? मैंने पूछा क्या कौन सा नंबर क्या है, एक नंबर बताया उन्होंने, वो मेरा नंबर नहीं है। और देन ही सेड कंप्लेंट करना चाहिए। किससे कंप्लेंट करना चाहिए? मुंबई साइबर क्राइम, क्योंकि ये मोबाइल नंबर जो है ना, प्रभात देवी मुंबई से खरीद ले सिम कार्ड आपके आधार कार्ड से, एक करेक्ट आधार नंबर उन्होंने बताया। जब उन्होंने उनको उसका आधार नंबर बताया तो कंप्लेनेंट काफ़ी घबरा गए, और उसके बाद उनको एक व्हाट्सएप पे एक वीडियो कॉल की जाती है, एक फेक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर वहाँ उनको लताड़ता है, फिर एक फेक DCP भी वहाँ बन के आते हैं, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर यूनिफॉर्म में होता है, DCP सिविल में होते हैं, और वो थोड़ा पुचकारते हैं, डराते हैं, इस तरीके से एक डर का माहौल उनको क्रिएट हो जाता है। और 24 hours आई वॉज ऑनलाइन व्हाट्सएप वीडियो ACP एंड रवि शर्मा, ही केम ऑन वीडियो विद पुलिस यूनिफॉर्म, ही सेड वांट टू हेल्प यू स्टे ऑनलाइन, यू डोंट डिस्कनेक्ट द कॉल। फ्रॉम 18th January 3 बजे से 19th January 4 बजे तक I was constantly on surveillance on the WhatsApp with somebody monitoring me. Can't even sleep. But sleep there, the phone must be on me. फिर उनको बोला जाता है कि आप हमें आपके कई सारे फ्रॉड जो हैं आपके नंबर से, तो आप अपना जो अकाउंट है, जो उसका जो पैसा है, हमारे एक फेडरल बैंक का अकाउंट है, करूर बेस्ड जो अकाउंट था, इसमें आप ट्रांसफ़र कर दीजिए, हमें वेरिफिकेशन करनी है। एंड देन किसी से कुछ मत कहना और किसी से बात नहीं करना, सिर्फ गिव द चेक आस्क देम ट्रांसफर मनी। घबराहट का माहौल क्रिएट करने के लिए वो बताते हैं कि आप एक्यूज्ड हैं और आप किसी से कॉन्टेक्ट करोगे तो आप ही अगेंस्ट जाएगा, आपका केस और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, आपको जेल जाना पड़ेगा। सो आई वेंट ट्रांसफर द मनी, उन्हें बताया 1 घंटे के बाद वापस भेज देंगे आपके अकाउंट में चेक करके। एंड देन आई सेड ओके, आई ट्रांसफर द मनी। आफ्टर 1 आवर आई कॉल्ड अप, नहीं कुछ प्रॉब्लम है उसमें, आपके अकाउंट में कुछ प्रॉब्लम है, इसलिए बैलेंस अमाउंट भी ट्रांसफर करना चाहिए। आई सेड नो आई विल नॉट, पहले वो 24 वापस देना, उसके बाद मैं सोचूंगा। देन सस्पेक्ट इज समथिंग, आई सेड नो दैट यू हैव समथिंग रॉन्ग विद योर अकाउंट, वी कैन नॉट गिव द मनी बैक। We made a complaint to transfer to cyber crime in Delhi, and I went there, and they acted very swiftly, very very smart. I'm very appreciative. हमने कंप्लेनेंट को धैर्य दिलाया कि आप घबराएं ना, आप का हम केस सॉल्व करेंगे, और हमने इमीडिएटली FIR इसमें रजिस्टर की। He said, "Sir, don't worry. In 2 months' time, we'll get all the money back." आप चिंता मत करना। IP एड्रेसेस को रिजॉल्व करते हैं, अलग अलग कंपनी से डेटा लेते हुए और अलग डिपार्टमेंट से डेटा लेते हुए हम IP में ट्रैक डाउन कर पाए। हमारी टीम अलग अलग जगह, तमिलनाडु, करूर वगैरह कई जगह इस केस की इन्वेस्टिगेशन में गई, और उसके बाद हमने इसमें 2 लोगों को अरेस्ट किया। फर्स्ट देयर अकाउंट, देन से वी नो वेयर इज गॉन, फ्रॉम देयर अकाउंट इज गॉन टू 6 अदर अकाउंट्स डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया, फाइनली केम टू एन अकाउंट इन दिल्ली within one man's name, and then entire amount was there. Then after by first week of March, the entire amount was given back. Basically, account owner तो कोई और होते हैं, लेकिन उनके जो operators की IP हम इसमें resolve करते हैं, तो उसके basis पे हमने इनको zero down कर पाए। Police won't ask for money. Anyone ask for money, don't let it call cyber crime and tell them it's a number. Please investigate. 24,75,000 रुपए इनका वापस हुआ. We are happy कि हम उनके लिए ये केस अच्छे से सॉल्व कर पाए। माय होल आइडिया ऑफ दिल्ली पुलिस चेंज आफ्टर मीटिंग, है ना, बहुत अच्छा था एक्सपीरियंस मेरा। लोगों को पुलिस की वर्किंग के बारे में ज़्यादा आइडिया है नहीं, और आप नाम थ्रो कर दीजिए कि क्राइम ब्रांच है, स्पेशल टास्क फोर्स है, CBI है, IB, तो एकदम से घबरा जाते हैं लोग कि ED के अंदर मेरा केस कैसे हो गया।
लोग कोर्ट कचहरी के नाम से भी डरते हैं। यदि आपको एक वेबसाइट से मैं आपका अरेस्ट वारंट डाउनलोड करा दूं तो आप दिमाग आपका बंद हो जाएगा चलना। तो वो इतने प्रोफेशनली बात करते हैं, जो सेक्शंस अप्लाई करते हैं वो कहीं गलत नहीं होते। तो पहली चीज़ की उनकी ट्रेनिंग बड़ी अच्छी हुई है। जो वारंट्स वगैरह भी निकलते हैं तो उसमें आप बहुत जल्दी कुछ गलती निकाल नहीं पाएंगे। तो उनकी प्रिपरेशन इतनी स्ट्रांग है कि आप यदि प्रोसेस नहीं जानते हैं पुलिस का वे ऑफ वर्किंग तो आप डेफिनेटली ट्रैप हो जाएंगे। एक MNC के सीनियर VP हैं बेंगलोर में, उन्होंने 3.7 करोड़ दे दिया। 20-25 लाख के केसेस तो फरीदा, नोएडा, दिल्ली में भरे पड़े हैं। मतलब कम से कम 650-700 केसेस तो मेरे ही संज्ञान में है जो पिछले 3-4 महीनों में हुए हैं, जहां लोगों ने डिजिटल रिस्क के कारण 3-3 दिन 7-7 दिन घर से बाहर नहीं निकले, कैमरा ऑन रखा, सोते समय भी कैमरा ऑन है। मतलब ये वार्निंग होती थी कि आप यदि वॉशरूम भी जाएंगे तो आप बता के जाएंगे, आपके कैमरे में कोई और नहीं दिखना चाहिए। इस पूरे प्रोसेस में आप देखिए कि 3-4-5-7 दिन तक लोग कॉमन सेंस इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं, किसी से हेल्प नहीं मांग रहे हैं और इतने घबरा जाते हैं कि किसी भी हद तक कंप्रोमाइज करने को तैयार हो जाते हैं। सुनने च ना विश्वास योग लगता है ना, परंतु एक घटनावां बहुत सारे लोगों नाल हो रही है ता तहानू भी चकन्ने रहना पेगा। यानी एक मंत्र जो तुसी फॉलो करना है वो है कि तुसी डरना नहीं है। जेकर तुसी गलत नहीं किया ता कोई भी व्यक्ति तानू फसा नहीं सकता। यानी तुहाडा नाम, नंबर जां होर जानकारी उना कोल है तां वी सरकारी महकमे दे नोटिस वी जेकर तानू दिखांदे ने तां वी डरो ना, बल्कि पुलिस नूं दसो। अजिहे च तानू की सावधानियां वरतनियां चाहीदियां ने, खासकर डिजिटल अरेस्ट नूं लैके कोरियर, पार्सल जां इस तरह दियां कालां नूं नजरअंदाज करो। वादू गल ना करो, डरो ना, किसी लिंक ते क्लिक ना करो, OTP ना दियो, अपनी कोई निजी जानकारी सांझी ना करो, तुरंत पुलिस शिकायत करो, अते मैसेज जां ईमेल्स जो भी तुहाडे कोल ने ओही पुलिस नाल सांझा करो। जेकर वीडियो कॉल ते तुहानू कोई धमकी दे रहा है तां तुसी चुकन्ने हो जाओ, स्क्रीन रिकॉर्डिंग करो ते शिकायत करो। सरकार वालों भी लगातार इस गल नूं लेके चुकन्ना कीता जा रहा है कि साइबर अपराधी, पुलिस अधिकारियां, CBI, नारकोटिक्स महकमे, भारतीय रिजर्व बैंक, ED जिहियां एजेंसियां दा रूप धारण करके धमकी, ब्लैकमेल अते डिजिटल अरेस्ट जिहियां वारदातां नूं अंजाम दे रहे ने। प्रोग्राम च अगे तुहानूं दस्सांगे कि किवें फेक SMS मैसेजेस जां ईमेल्स तुहाडा खाता खाली कर सकदे ने। साइबर दी दुनिया च सानूं आए दिन फसाए जाण दी गल करांगे, यानी गल SMS दी, क्योंकि तुहानूं हर रोज किन्ने ही SMS आउंदे होंगे। सवेरे फोन चुकदे ही SMS दी परमार हुंदी है, परंतु SMS नूं देखो, तुहाडे फोन खाते च 5000 आए ने। वेरीफाई करन लई इस लिंक ते क्लिक करो कि तुहानूं कितेओं पैसे आउणे सी। जेकर हां तां तुसीं उस पार्टी दे फोन ते पुष्टि तां कर लो। जेकर पैसे नहीं आउणे सी तां क्यों लिंक ते क्लिक करना, कोई तुहानूं पैसे क्यों भेजेगा। धोखाधड़ी दा स्पष्ट संकेत है, लालच च आके जो हाथ च है ओह भी क्यों गवाउणा। ਅਜਿਹੇ ਮੈਸੇਜਸ ਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਡਿਲੀਟ ਕਰੋ ਅਤੇ ਹੁਣ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਈਮੇਲ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਦੇਖੋ। ਕੁਝ ਅਜੀਬ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ, ਸ਼ਬਦ ਜੋੜ ਅਲੱਗ ਜੇ ਨੇ, ਚਿੰਨ੍ਹ ਅਲੱਗ ਜੇ ਨੇ, ਇਸ 'ਚ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਵੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਈਮੇਲ ਨੂੰ ਖੋਲਿਆ ਅਤੇ ਲਾਲਚ ਆ ਕੇ ਇਸ ਦੀ ਅਟੈਚਮੈਂਟ ਨੂੰ ਕਲਿੱਕ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਫਸ ਜਾਓਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਲ। ਤਾਂ ਸਮਾਰਟ ਬਣੋ ਨਾ, ਅਜਿਹੀਆਂ ਅਜੀਬ ਅਲੱਗ ਜਿਹੀਆਂ ਮੇਲਸ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਤੁਹਾਡੇ ਜਾਣਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਕਦੇ ਵੀ ਨਾ ਖੋਲੋ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਕਾਲ ਤੇ ਵੀ ਸਾਈਬਰ ਅਪਰਾਧੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਸਾਉਣ ਦੇ ਯਤਨ ਬਹੁਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਕਾਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਇੰਚ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਂਝੀ ਕਰੋ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਜਿਹਾ ਤਰੀਕਾ ਅਪਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜਿਹਾ ਸੁਣੋ ਇਹ ਕਾਲ। ਹੈਲੋ, ਕੀ ਆਪ ਸਚਿਨ ਕੁਮਾਰ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ ਬੋਲੀ। ਸਰ, ਮੈਂ ਸਵਾਸਥ ਮੰਤਰਾਲੇ ਸੇ ਬੋਲ ਰਹੀ ਹੂੰ। ਮੰਤਰਾਲੇ ਦੁਆਰਾ ਇੱਕ ਸਰਵੇ ਕੀਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ, ਆਪਕੇ ਬਸ ਕੁਛ ਸੈਕਿੰਡ ਚਾਹੀਏ। ਠੀਕ ਹੈ, ਬੋਲੀਏ। ਸਰ, ਇਹ ਸਰਵੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਪਰ ਹੈ, ਕੀ ਆਪਨੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਲੀ ਹੈ? ਹਾਂ, ਲੀ ਤੋ ਥੀ। सर, अगर आपने कोरोना वैक्सीन ली है तो प्लीज एक दवाएं, नहीं तो दो दवाएं। जी, दवा दी एक मैंने। धन्यवाद सर, आपके सहयोग के लिए बहुत धन्यवाद। लो जी, कर दी ना गलती, यहाँ से ना किसी मैसेज दे, लिंक दे, किसी ऑप्शन दे क्लिक ना करो। कि तुसे इस कॉलर नु जानते हो? नहीं ना, तो फिर उस ते क्लिक क्यों किता? हुन होएगा ए कि तुहाडे इस क्लिक दे कारण बस कुछ ही देर च तुहाडे अकाउंट चो पैसा निकल जाएगा। अते जदो अजिहा होएगा ते तुहाडे मन च सवाल आएगा कि मेरे नाल अजिहा किवें होएगा। यानी अपने आप नु सुरक्षित रखना तुहाडे हाथ च ही है। हर मैसेज नु, हर अनजान कॉल नु, हर अनजान ईमेल नु शक नाल देखो।
यानी गल का मतलब है कि जो तुम तक असं इस गल तो संतुष्ट ना हो कि यह ईमेल या एसएमएस या कॉल सेफ है किसी लिंक से क्लिक ना करो कोई भी अटैचमेंट ना खोलो अजिया करना किस साइबर अपराधी की तो पैसा हड़पते हैं आओ जानते हैं साइबर माहिर से जैसे आप इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं उसके अंदर आपके सारे डिटेल सेव होते हैं जिसको बोलते हैं ऑटो फिल फीचर कभी आपने देखा कि आप कोई फॉर्म भर रहे हैं ब्राउजर से तो आपका नेम ईमेल आईडी आधार कार्ड पैन कार्ड बैंक अकाउंट डिटेल पासवर्ड सारे ब्राउजर में सेव होते हैं नेक्स्ट टाइम व्हेन यू आर फिलिंग एनी अदर फॉर्म वो एज ए पॉपअप इन्फॉर्मेशन दिखाई जाता है आपने एम लिखा तो नीचे ममता लिखा जाएगा ए लिखा तो अमित लिखा जाएगा नाइन लिखेंगे तो मोबाइल नंबर आ जाएगा तो ये इन्फॉर्मेशन कहाँ से आ रही है ये आपके ब्राउजर में सेव्ड है और क्लियर टेक्स्ट में सेव है इनक्रिप्टेड नहीं है एक क्लिक पे वो सारी इन्फॉर्मेशन चुरा सकता है यदि आपका ब्राउजर वल्नरेबल है जो कि होता रहता है टाइम टू टाइम उसमें कमजोरियाँ आती रहती हैं तो आपका ब्राउजर हमेशा अपडेटेड नहीं होता पहले या तो आप अपडेटेड रखें उसके लिए आप अबाउट सेक्शन में जाएँ वहाँ सेटिंग्स में अबाउट सेक्शन में जाकर क्लिक करेंगे तो वो अपडेट करेगा पर हम करते नहीं हैं पुराने वर्जन पड़े रहते हैं तो लोगों के क्लिक से डेटा निकलता रहता है आपको फेसबुक पर एक लिंक आता है इज दिस यू इन दिस वीडियो आपको कौन सा वीडियो क्लिक कर दिया आपका डेटा निकल गया जिसमें बैंक अकाउंट डिटेल्स भी हैं पासवर्ड भी हैं पर बिना पासवर्ड और ओटीपी दोनों यूज़ किए पैसा नहीं निकल सकता तो पासवर्ड उसके पास कैसे पहुँचता है क्योंकि जो क्राइम आपके संग अभी हो रहा है उससे पहले क्राइम ऑलरेडी हो चुका है जिसके बारे में आपको अंदाजा ही नहीं उससे पहले आप एक लिंक क्लिक कर चुके हैं जिससे आपका डेटा उस तक पहुँच चुका है आपको एक कॉल आता है मैं इंश्योरेंस कंपनी से बोल रहा हूँ ये आपका इंश्योरेंस नंबर हाँ जी है ये आपकी लास्ट प्रीमियम थी हाँ जी डेट ऑफ बर्थ ये है पैन कार्ड ये तो आपको भरोसा हो जाएगा कि झूठ क्यों बोलेगा तो हर डिटेल जो आपका चोरी हो रहा है बिकॉज ऑफ क्लिकिंग रैंडम लिंक्स इट इज क्रिएटिंग ए रिस्क अगेंस्ट यू दरअसल साइबर अपराध विच तुरंत कार्रवाई करते हुए शुरुआती एक दो घंटे काफी महत्वपूर्ण है की करना ध्यान नाल देखो 1930 1930 कॉल करो cybercrime.go.in इस पोर्टल ते शिकायत दर्ज करो अति अपने नेड़े पुलिस थाने ते जाके भी शिकायत दर्ज करवाओ डिजिटल लेन देन नाल संबंधित यानी वित्तीय धोखाधड़ी नाल संबंधित जो भी तुसीं सामना कीता है उस संबंधी RBI दे लोकपाल कोल भी शिकायत दर्ज कर सकते हो अते इस दी जानकारी तुहानूं RBI.in ते मुहैया है जेकर सोशल मीडिया मंच या किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ते धोखाधड़ी दी घटना होई है तां तुसीं सिद्धे प्लेटफॉर्म ते भी रिपोर्ट कर सकते हो क्योंकि ज्यादातर इन्हां मंचां ते रिपोर्टिंग लई तंत्र बणिया हुंदा है व्यवस्था हुंदी है परंतु ध्यान रखे ईमेल संदेश लेन देन का वर्णन स्क्रीनशॉट आदि साइबर धोखाधड़ी नाल जुड़िया जो भी सबूत है उसको संभाल के रखे अते पुलिस नाल सांझा करो जेकर तुसी अपना नुकसान घट कराना चाहते हो तो कार्रवाई तुरंत करो जिवें बैंक नूं फोन करके तुरंत खाते नूं फ्रीज करवा दियो अपनी शिकायत की स्थिति की जांच लई अधिकारियों नाल भी लगातार संपर्क करते रहो साइबर धोखाधड़ी की रिपोर्ट करके तुसी अधिकारियों नूं कार्रवाई करन अते संभावित तौर ते अगे दीआं घटनावां नूं रोकण लई भी मदद कर सकते हो याद रखो तुसी कल्ले नहीं हो आज हजारां मामले साइबर धोखाधड़ी दे सामने आ रहे ने पढ़े लिखे लोग भी इसका शिकार हो रहे ने परंतु तुसी चुप ना रहो साइबर अलर्ट दे अगले एपिसोड असीं तुहानूं दसांगे सेक्सट्रॉशन नाल जुड़े मामलों नाल जुड़ी गल नाल ही ओटीपी दी महत्ता भी क्योंकि बैंक खाते दी चाबी है जिस नूं तुहानूं किसे नाल भी सांझा नहीं करना इस प्रोग्राम नूं लेके जेकर तुहाडे कोल भी कोई सुझाव जां कोई भी विचार जो साडे नाल सांझा करना चाहुंदे तां जुड़ो साडे नाल फॉलो करो #cyberalertwithddnews YouTube Facebook Instagram ते एक्सपोज ते तुसीं साडे नाल जुड़ सकदे हो साइबर अपराध खिलाफ है एडीडी न्यूज़ का हल्ला बोल रहना चाहते हो सुरक्षित तो रहना होगा साइबर अलर्ट